मेरा नाम देवांश है और 27 साल की उम्र में मुझे अपने सपने पूरे करने का मौका मिला है। मुझे एक ऐसा ऐप मिला है जिससे हर महीने में $170 की एक्स्ट्रा इनकम कमा सकता हूं। मैं $10 सेट करूंगा और 1 मिनट चूज करूंगा और अंदाजा लगाऊंगा कि कीमत ऊपर जाएगी या नीचे। और अगर मेरा अंदाजा सही निकला तो मैं ब्लैक में ट्रेड खत्म करूंगा और मेरे को $8 मिलेंगे। ये ऐसे पुनोमो आपको प्रैक्टिस के लिए मुफ्त ट्रेनिंग और स्ट्रैटेजीज देता है जिन पर महारत हासिल करके आप ज्यादा से ज्यादा ट्रेड्स मुनाफे में खत्म कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिया गया बटन दबाएं और ऐप डाउनलोड करके अपने ट्रेनिंग अकाउंट में $1000 पाएं।